क्या आप लोगों का मोबाइल हैंग करने लगा है या एक उँगली में काम नहीं कर रहा है या दो उँगली में काम कर रहा है या फिर क्लिक करते ही बार बार आवाज़ आ रहा है, यानी कि आप जिस बटन को क्लिक करते हैं उसका आवाज़ निकल रहा है। तो ऐसे में क्या करें, इसकी सेटिंग को किस प्रकार से चेंज करें? तो इसके लिए चलिए आप लोगों को मैं वीडियो में बताने वाला हूँ कि ऐसा कैसे हो जाता है। ऐसा इसलिए हो जाता है क्योंकि अचानक से कभी-कभी किसी का मोबाइल अचानक से सेट हो जाता है, जिससे डबल आवाज़ें आने लगती हैं या सिंगल आवाज़ आने लगता है। तो ऐसे में आप लोग को सेटिंग के बारे में मैं बताने जा रहा हूँ। तो चलिए चलते हैं आगे। दोस्तों, मोबाइल यदि आप लोगों का टच करते ही मतलब आवाज़ कर रहा है, देखिए इसको मैं बता रहा हूँ आपको। देखिए, ये देखिए, ये बैक में गया, 2 बार दबाया फिर आया वापस। तो ऐसे स्थिति में आप अपने मोबाइल को 2 उँगली से काम करेंगे। अचानक से कभी-कभी आपके मोबाइल में ऐसा सेटिंग हो जाता है, तो आप 2 उँगली से काम करेंगे। देखिए 2 उँगली, मैं 2 उँगली से प्रेस कर रहा हूँ और इस 2 उँगली से प्रेस कर रहा हूँ। इसका कारण है कि सेटिंग में कुछ गड़बड़ हो गया है। तो सबसे पहले यहाँ पर हमको सेटिंग में जाना पड़ेगा। चलिए आपको बता देता हूँ कि आप इसको कैसे ठीक कर सकते हैं। तो हम जाएंगे सबसे पहले सेटिंग पर। सेटिंग, तो अभी मैं 2 उँगली से काम कर रहा हूँ, आप लोग देख सकते हैं। तो हमको जाना पड़ेगा सेटिंग में। तो पहले हमें नीचे से निकालना पड़ेगा सेटिंग। ये रहा सेटिंग। पहले इसको एक बार क्लिक करेंगे, यहाँ नीला रंग का डब्बा आ गया। अब यहाँ पर इसको हम 2 बार क्लिक करेंगे। हाँ, ये निकल गया, ठीक है ना। अब हमको जब भी काम करना पड़ेगा हर चीज़ को 2 बार, पहले एक बार टच करना है, फिर 2 बार उसे क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर देखिए अतिरिक्त सेटिंग है। अंग्रेजी यदि आपका सेटिंग होगा तो उसमें एडिशनल सेटिंग लिखा होगा। यहाँ पर पहले मैं क्लिक करूँगा, एक हरा कलर का लाइन आ गया है इसमें डब्बा। अब इसे 2 बार क्लिक करेंगे। देखिए, हाँ अब चल रहा है, ठीक है ना। तब ऐसी स्थिति में यहाँ पर आप कहाँ पर आएंगे, अवरोध मुक्त। देख लीजिए हिंदी में लिखा हुआ है अवरोध मुक्त, कीबोर्ड इनपुट विधि के नीचे अवरोध मुक्त। हिंदी में, मैं आपको इंग्लिश में भी इसी को करके बताऊंगा। चलिए पहले इसको क्लिक करते हैं, फिर इसको 2 बार क्लिक करते हैं। देखिए यहाँ पर कोई चीज़ स्टार्ट हो गया है, दृष्टि, टॉक टू स्पीच। यहाँ पर टॉक टू स्पीच चालू हो गया है, इसको हमें बंद करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर क्लिक करेंगे। अब इसको 2 बार क्लिक करेंगे। तो देखिए यहाँ पर टॉक बैक चालू हो गया है, इसको हमें क्या करना पड़ेगा, हाँ तो 2 बार स्विच करेंगे। ये देखिए बंद करें, यहाँ पर हम बंद करें पर क्लिक करेंगे और 2 बार दबाएंगे, ठीक। अब ये हमारा बंद हो गया। अब मोबाइल हमारे एक उँगली से चलना चालू हो गया और आवाज़ भी बंद हो गया है। अब इसी को हम लोग इंग्लिश वर्जन में थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो हम लोगों को सबसे पहले 2 उँगली से काम करना पड़ेगा। देखिए अब सबसे पहले जाएंगे हम यहाँ पर सेटिंग में, पहले एक बार क्लिक करेंगे, फिर इसके बाद में 2 बार क्लिक करेंगे। इसके बाद जाएंगे वही एडिशनल सेटिंग में आ गए सीधा, एडिशनल सेटिंग को 2 बार क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर लिखा है एक्सेसिबिलिटी, यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद में हम इसको 2 बार क्लिक करेंगे, ठीक। अब यहाँ पर ऊपर में आगे देखिए टॉक टू बैक, ये ऑन है आपका लिखा हुआ, यहाँ पर ऑन आ रहा है, ठीक है। अब इसको हम क्या करेंगे, ऑन को एक बार पहले क्लिक करेंगे। अब इसको हम 2 बार क्लिक करेंगे। देखिए ऑन है। अब इसे बंद करने के लिए 2 बार फिर क्लिक करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर स्टॉप बोल रहा है, ठीक है। यहाँ पर हम इसको 2 बार दबाना पड़ेगा। ये देखिए अब ये हमारे एक उँगली से काम करना चालू कर दिया। देखिए आपका आवाज़ भी बंद हो गया है। इस तरह से आप इसको सेटिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस तरह से आप अपने मोबाइल को सेटिंग कर सकते हैं और अच्छी तरह से चला सकते हैं। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक कर लीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आप लोगों को और सेटिंग के बारे में जानकारी मिल सके। यदि आप लोगों को मोबाइल की किसी के बारे में भी जानकारी, सेटिंग के बारे में जानकारी जाननी हो तो आप मुझे कमेंट्स ज़रूर करें, क्योंकि कमेंट्स करने पर